मेरे को सर्वाइकल में प्रॉब्लम है और लंबर एरिया में प्रॉब्लम है। सर्वाइकल लंबर ही तो आपका रिपोर्ट बता जी देंगे। जी। अभी एक्चुअल आपकी बॉडी में पेन कहाँ कहाँ आ रहा है? सर इस एरिया में पेन आ रहा है मेरे। इस एरिया में आ रहा है? इस एरिया में पेन आ रहा है। अच्छा। इस एरिया में दर्द रहता है और हाथ में कभी कभी सडनली आता है। अभी मैं फ्रीली मूव कर रहा हूँ बट वो अचानक से जैसे मैं कंटिन्यूसली मोबाइल या लैपटॉप पे काम करता हूँ तो मैं सीधा नहीं कर पाता। कितने मिनट में ये होता है? जैसे कि आपकी गर्दन टेढ़ी हो गई, कितने मिनट में? आधा कम से कम 5-6 मिनट लगती है थोड़ा समय। नहीं, ये प्रॉब्लम कब शुरू हुई? आपने लैपटॉप आपने शुरू किया जी तो 10 मिनट लैपटॉप पे आप बैठे अभी पेन आना स्टार्ट हो जाता है या उसके बाद? उसके बाद ही आता है, यानी कि आधा घंटा कम से कम कंटिन्यू रखा हूँ तो उसके बाद मेरे पेन आता है। आधे घंटे बाद पेन आता है। सर्वाइकल का तो एल्बो में या रिस्ट में भी कुछ पेन है? हाँ, इसमें थोड़ा सा इस एरिया में थोड़ा जलन लगता है और दर्द टाइप का लगता है। उंगली में अभी नहीं है, पहले अर्लियर इसमें हल्का हल्का गरम लगता था। गरम लगता है? अच्छा, नमने जैसा इंजरी नहीं वो कुछ नहीं। कमर के पास? कमर में इस एरिया में लेफ्ट वाले एरिया में मुझको क्या है कि सडनली बैक पे आता है, दर्द आता है। हाँ, और क्या है कि ये थाई के पास वाले बैक एरिया में, नीचे वाले एरिया में, काफ एरिया में वहाँ दर्द रहता है। बहुत देर खड़ा हो जाऊँ तो सर और नस मेरा थोड़ी खुली हुई आ जाती है वहाँ पर। पैर के पास नस खुल जाती है? ये नीचे में यहाँ पर नस खुल जाती है, यानी कि बहुत दूर चल लिया जो बहुत देर यानी कि खड़ा रह गया तब हल्की से नस खुलने लगती है। ये कितने दिन से हो रहा है ऐसा? ये जनवरी से हो रहा है मुझको और थोड़ा सा मैंने क्या है कि फिजियोथेरेपी लिया तो थोड़ा सा सिम्टम मेरे कम हुए बट पूरा कंप्लीट मेरे को वो नहीं मिला, रिलीफ नहीं मिला। अच्छा, अभी कुछ समय जब आप चलते हैं 10 मिनट या 15 मिनट जब आप वॉक करते हैं उसके बाद आपको ये पेन स्टार्ट होता है या सडनली? नहीं, जब तक चलता रहूँगा पेन वेन नहीं होता मुझको, बट मैं जब नीचे झुक कर देखता हूँ तो मेरा नस खुले रहते हैं, यानी कि उसमें ज़्यादा खिंचान है इस कारण ब्लड फ्लो ढंग से नस नॉर्मल थोड़ा जो पैरों में मसल्स एक्टिव होंगे तो नस जी। पेन आपको सर्कुलेट कहाँ से कहाँ करता है? कमर से लेके ये थाई में और ये काफ में। हाँ, कभी कभी होता है बट उतना ज़्यादा नहीं हो रहा। पहले बहुत होता था, मैं चल नहीं पाता था। कब की बात है? ये फरवरी की बात है, फरवरी मार्च में मैं कंटिन्यू बैठ भी नहीं पाता था बहुत देर तक। अभी तो आप बैठ ले रहे हैं? बैठ रहा हूँ, आराम से चल रहा हूँ, फ्रीली पाँव चल रहा है मेरा, दौड़ भी लेता हूँ। बट आपके पास इसलिए आया हूँ कि मेरे को कम्प्लीटली ठीक होना है, अलाइनमेंट पूरा चाहिए। पूरा अलाइनमेंट में सही है। C6 पूरा खुला है क्या? खुला हुआ नहीं है, आपका स्पाइनल कॉर्ड का थोड़ा अच्छा, इसमें भी प्रॉब्लम है। C4 C5 में भी प्रॉब्लम है आपका। C2 C3 में भी आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम है। एडजस्टमेंट जैसे यहाँ पर रहता है तो आप एडजस्टमेंट करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे देखिए यहाँ पे डिस्क बल्ज है और यहाँ पे आपका डिस्क रीजनरेटिव है, बाहर निकला है ना आपका? हाँ अभी डिस्क रीजनरेटिव जी। तो सबसे पहले जो बल्ज है आपका उसको नेचुरली हम उसकी जगह पे सेट करेंगे जी। हाँ, तो जैसे ही आपका बल्ज अंदर की तरफ सेट होगा आपका प्रॉब्लम 70% आपको रिलीफ होगा जी, ठीक है ना? लेकिन ये स्लो प्रोसेस होगा, थोड़ा समय लेगा, लेकिन आपको धीरे धीरे समझ में आता है कि आपकी बॉडी कितनी चेंज है। हाँ?
कहीं खिंचाव आ रहा है कमर पे? हल्का हल्का यहाँ पर, हल्का हल्का यहाँ पे खिंचाव आ रहा है। ठीक है, छोड़िए। चलते हैं, उठाइए और उठाइए और उठाइए, थोड़ा दूसरा उठाइए, उठाइए दूसरा दूसरा उठाइए और उठाइए और उठाइए बहुत कोई खिंचाव आ रहा है? अभी नहीं आ रहा। दर्द है यहाँ पे? हाँ? यहाँ पे? पक्का? ये पोर्शन पे? हाँ, थाई में रहता है। थाई में रहता है? यहाँ पे है पेन? नहीं है ना? यहाँ पे? नहीं। उल्टा हो गया। ये यहाँ जो है उल्टा हो गया। मैं चलता हूँ ना, कट कट करके आवाज आती थी इसके लिए।
आपका कट की आवाज़ नहीं आ रही है ना? अभी नहीं है। चलने में पैर कितना फ्री लग रहा है? सर फ्री है। बस ओके, हम थोड़ा कर लीजिए बस। सर भी यहाँ पे है नीचे की तरफ दर्द है ना? ठीक है, पेट के बल लेटिए। सर बहुत दर्द वहाँ पर। एंकल पे रहता था। चल के देखिए अभी। काफ्स में पेन जो है ना वो दवा रहेगा उसके बाद। काफ्स का जो मसल्स पेन है ना वो रहेगा, क्योंकि अभी मसल्स को मैंने उसको वो किया है ना, प्रेस किया है। क्या लग रहा है तुम्हारे पास अभी? फ्री हो गई सर। वो फ्री हो। गर्दन देखिए, गर्दन में है अभी। गर्दन बाकी वाली चलिए अभी आ गए यहाँ पर। हाँ खड़े रहिए, करिए देखिए। टच करना है? हाँ टच करना। टच कीजिए, टच हो गया। टच आराम से। तो आ रहा क्रैम्प आया? नहीं है, ये यहाँ पर भी ये पेन आ रहा है। हाँ रुकिए। हो गया? ठीक है, चलिए करवट ले लीजिए। बैठा दिख गया था वहीं पर। ओके किया ना? चलिए साइड लीजिए, आगे लीजिए, इसको आगे लीजिए, हिप को आगे लीजिए और आगे और आगे। ठीक है, क्या है ये? रोक मत, कंटिन्यू चालू रहने दो। और आगे ऊपर। थोड़ा नीचे जाइए, नीचे।
से लॉक करना है? हाँ लो जी सर। दोनों हाथ को हाँ दोनों हाथ ऐसे मिला के आपको सिर को इस पर टच कीजिए, इसको मोड़ी में 4 मिनट इधर चलिए 5 इधर खींचा मारा है, हल्का खींचा मारा है जी। अब घुमाइए, अब नहीं हो रहा, इस साइड करिए, अब इधर है। फ्री हो गया जी। अब बॉडी में कहीं दर्द है, कुछ है सर? वो ये कपिंग की है बस, उसका है, कपिंग का थोड़ा सा दर्द रहेगा, और ये जो है काफ में अभी भी है, और मसल्स का थोड़ा सा है। हाँ, बाकी मेरे को लगता नहीं है कहीं का है, जैसे जुटता तो पहले तो ये मैं पकड़ता था, अब नहीं पकड़ रहा है ना, अब नहीं पकड़ रहा, अब उंगली भी टच हो जा रही है। हाँ, बट यहाँ पर थोड़ा सा खिंचा आ रहा है, खिंचा आ रहा है। हाँ, ठीक है, बैठिए, सिर यहाँ से कर दीजिए। चलिए अब देखिए,
लिए आप पूरा नहीं कर पाएंगे ना। ठीक है। चलिए आइए। लोग छोड़ने सर। हाँ हाँ आप हो रही है ना। चलिए